Okay, yes, we are streaming live on YouTube, so you can start again. Okay. Thank you, madam. Thank you. Good afternoon to all. Respected principal of the college, guest speaker, my colleague and dear student. It's an honor and privilege for me to welcome you all in today's program on how to grab opportunities in life. On the occasion of this, we have having with us Mr. Vijay Dengre, Director, Vishwas Academy, Ambernath, District Thane. Sir, let me please welcome and introduce you. I welcome you, sir, on the behalf of IQAC in association with Department of Economics, jointly with Career Guidance and Placement Cell. In brief introduction of the guest speaker, Mr. Vijay Dengre, sir, Director, Vishwas Academy, Ambernath. Sir has guided to many students for how to get a recruit in public services since last 15 years. So I request to sir, please guide to the students. Thank you. Dengre sir, Vijay sir, please. Okay, sir. Thank you very much, sir. I would like to welcome all my dear students in our today's session known as how to grab opportunities in our life. So first, I would like to thankful Golwala College for giving me such an opportunity to share my views with their students. So all my dear students, today we are going to discuss about opportunities in our life. So before starting our topic, I want to let you know one thing. Today, my dear students, I am not going to teach any academic concept or any syllabus related term. I want to share my views with you how we can do with our life as a human being. So, as you know, the title of our topic is how to grab opportunities in life. So first thing, we should know what is life and what is opportunity. So my dear student, after completing your college education, you start your professional life as per your ideas, as per your goals, which you have decided. If you decided, it will be good. If you have not decided, then you have to decide about your goals, future Vijay sir, I think you have mistakenly you have muted. I think you need to unmute yourself. Okay, can you hear me? Yes, sir, absolutely. Okay, ma'am. Okay. So, my dear students, this life is one of the greatest gift for us. And this life not coming single, but it comes with lot of opportunity. So today I want to share my views about the opportunity of our life. So my dear, जैसे ही आप अपना schooling, education, जो भी आपका education है उसे आप खत्म करोगे और after completing your education, you start your life.
So for this life, what kind of life you want to live, what kind of opportunities life gives you to make your life more and more prosperous, more and more satisfied. So उसी पॉइंट को सेंट्रलाइज करके आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो भी अपॉर्चुनिटीज लाइफ हमें प्रोवाइड करती है इन अवर डे टू डे लाइफ, उसी अपॉर्चुनिटीज के बारे में हम अभी यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस करेंगे. सो फर्स्ट थिंग माय डियर फ्रेंड्स, सेल्फ रियलाइजेशन. व्हाट इज सेल्फ रियलाइजेशन? सेल्फ रियलाइजेशन इट मीन्स we should know who we are. So as an individual, आपको आपकी life के साथ जो भी आपका goal है, जो भी आपका decided aim है, उसे complete करने के लिए, उसे accomplish करने के लिए, आपको सबसे पहली चीज जो as a gift आपको मिली है life के through, जैसे आप opportunity बोलोगे वो है सेल्फ रियलाइजेशन. सेल्फ रियलाइजेशन मीन्स व्हाट माय डियर स्टूडेंट्स? यू हैव टू नो व्हाट स्किल यू हैव, व्हाट टाइप ऑफ इंटरेस्ट यू हैव, एंड ऑन दिस बेसिस यू नो अबाउट योर क्वालिटीज, अबाउट योर स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स एंड अबाउट योर वैल्यूएबल, जो भी आपकी पावर्स है, जो भी आपका सेल्फ इंटरेस्ट एरिया है, वो आपको यहाँ से पता चलेगा थ्रू सेल्फ रियलाइजेशन. सो सेल्फ रियलाइजेशन माय डियर, दिस इज वेरी वास्ट कंसेप्ट. अगर हम स्पिरिचुअलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो सेल्फ रियलाइजेशन काफी डेप्थ कंसेप्ट है. लेकिन एज एन ह्यूमन बीइंग, अगर हमें हमारी लाइफ फुलफिल करनी है, बेटर लाइफ अगर हमें क्रिएट करनी है, तो उसके लिए बेसिक सेल्फ रियलाइजेशन, कौन सा इंटरेस्ट एरिया आपको अच्छा लगता है. सो यहाँ पर नॉट नेसेसरी कि एकेडमिक के पॉइंट ऑफ व्यू से ही आप अपना करियर बिल्ड करोगे या अपनी फ्यूचर लाइफ वहां पर बिल्ड करोगे. सो इफ यू हैव एन इंटरेस्ट इन स्पोर्ट, स्पोर्ट्स के अलावा आप आर्टिस्ट हो सकते हो, आप अच्छे स्पीकर बन सकते हो, अच्छे टीचर बन सकते हो. ओके, सो नंबर्स ऑफ अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है करियर करने के लिए. लेकिन उसके पहले, सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए एज अ ह्यूमन बीइंग हमारा इंटरेस्ट ऑफ एरिया. सो जो भी एरिया आपका इंटरेस्ट है, आपकी हॉबी है, आपका पैशन है, उसी एरिया में आप अपनी लाइफ को वहां पर मूव करोगे, आप अपनी लाइफ को वहां पर डायरेक्ट करोगे, तो आपको अपनी लाइफ एज कंपेयर्ड टू अदर्स, आप अपनी लाइफ को अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हो, आप अपनी लाइफ को अच्छी तरह से एंजॉय कर सकते हो, आप अपनी लाइफ को अच्छी तरह से एंजॉय कर सकते हो. सो फर्स्ट अपॉर्चुनिटी सेल्फ रियलाइजेशन. सो आपको फोकस करना है अपने आप के साथ कि एग्जैक्टली आपका इंटरेस्ट, आपका हॉबी और आपका पैशन, जो भी एरिया आपको हैप्पीनेस दे रहा है, जो भी एरिया आपको एंजॉय दे रहा है, वो एरिया आपकी लाइफ के लिए आपका गोल बनेगा, तो आप अपनी लाइफ को और ज्यादा बेटर ग्रो कर पाओगे, और ज्यादा अच्छी तरह से लाइफ आप अपनी डेवलप कर पाओगे. सो आफ्टर सेल्फ रियलाइजेशन, सेकेंड पॉइंट यहां पर जो अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है टू लाइफ, वो है माय डियर माइंड पावर. योर माइंड इज अ पावरफुल थिंग. व्हेन यू फील इट विथ पॉजिटिव थॉट्स, योर लाइफ विल स्टार्ट टू चेंज. माय डियर, सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी, सबसे बेस्ट गिफ्ट है ह्यूमन बीइंग के लिए, वो है हमारा माइंड, जो सबसे ज्यादा पावरफुल है. माय डियर, फ्रॉम नीडल अप टू रॉकेट लॉन्चर, जो भी ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड हम आज देख रहे हैं, वो सभी ऑब्जेक्टिव वर्ल्ड, उसका क्रिएशन है एक माइंड.
So mind is very powerful thing for us to grow our life as we want. So first we should know how to use this mind power in our life. So my dear, mind power ko access karne ke liye sabse important source hota hai through thoughts. Scientifically proven hai, within 24 hours near about 60,000 thoughts hamare mind mein aa jate. So wo jo 60,000 thoughts hai उसमें से क्रिएटिव थॉट्स का जो परसेंटेज होता है वो लेस देन 10% होता है. 90% थॉट्स नेगेटिव, वेस्टिंग ऑफ टाइम, इस टाइप के वहां पर क्रिएट होते हैं. सो माइंड का तो फंक्शन ही यही है कि उसे थॉट्स क्रिएट करने. ओके, सो एज अ ह्यूमन बीइंग हमारी लाइफ को फुलफिल करने के लिए, हमारे लाइफ के गोल्स को कंप्लीट करने के लिए हमें माइंड को ऑर्डर्स वहां पर देने होंगे. सो वो ऑर्डर्स थ्रू सेल्फ टॉक हम लोग दे सकते हैं. सेकेंड वे है थ्रू एफर्मेशन. सो थ्रू सेल्फ टॉक एंड एफर्मेशन हम हमारे माइंड को वहां पर ट्रेन कर सकते हैं ताकि हमारा माइंड उसी चीजों के बारे में सोचे जो चीजें हमें हमारी लाइफ से चाहिए या जो चीजें हम हमारी लाइफ में चाहते हैं. So whatever we want from our life, we have to order our life because mind power is a opportunity, is a gift of our life to us. So my dear, mind power आपको वहां पर access करनी होगी through thoughts, और उन thoughts को आपको train करना होगा, उन thoughts को आपको वहां पर direct करना होगा. इट मीन्स अगर मैं यहाँ पर एक स्टेटमेंट बोल दूं कि यू आर द क्रिएटर ऑफ योर लाइफ, ये चीज गलत नहीं है. स्पिरिचुअल पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इस कंसेप्ट को आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा. एज अ स्टूडेंट आपको इस कंसेप्ट को समझना है कि आपके माइंड पावर को आप यूटिलाइज कर सकते हो अपनी लाइफ के जो भी आपके आपने जो डिसाइडेड जो भी गोल्स है उन गोल्स को कंप्लीट करने के लिए. सो माइंड पावर वन ऑफ द ग्रेटेस्ट अपॉर्चुनिटी गिवन बाय लाइफ टू अस टू कंप्लीट अवर गोल्स इन अवर फ्यूचर लाइफ. सो सेकेंड थिंग माइंड पावर. नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे माइंड पावर के बाद नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी, जैसे ही माइंड पावर आप यूज कर रहे हो तो माइंड पावर यूज करने के लिए नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है टू मेक डिसीजन. एवरी अकम्प्लिशमेंट स्टार्ट विथ द डिसीजन टू ट्राई. माय डियर, डिसीजन पावर यह सबसे इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी, सबसे इंपॉर्टेंट गिफ्ट है आपकी लाइफ के थ्रू आपको दिया हुआ. Without any decision, we can't do anything with our life. Just take it as an example. From at present, you are listening this session. So it is your decision to join this session. So in our life, in our day-to-day life, agar hum dekhenge, to har cheez hum decide karte hain. और उसी उसके बाद ही वो चीज हमारे लाइफ में वहां पर एट प्रेजेंट अपीयर हो जाती है. सो सेम थिंग फॉर फ्यूचर लाइफ, फॉर फ्यूचर गोल, हमें सबसे पहले डिसीजन करना होगा कि व्हाट एग्जैक्टली यू वांट टू डू इन योर लाइफ. सो एट प्रेजेंट यू आर स्टूडेंट, सो आफ्टर कंप्लीटिंग योर एजुकेशन व्हाट यू वांट टू डू for your future, what you want to do for your life. So this decision you have to make in nowadays. So ye jo aapka college education duration hai,
इसी ड्यूरेशन में आपको आपका गोल वहां पर डिसाइड करना है, और जैसे ही आप अपना गोल डिसाइड करोगे उसके बाद ऑटोमेटिकली आपकी जो एफर्ट्स है वो एफर्ट्स वहां पर स्टार्ट हो जाएंगे टू कंप्लीट टू फुलफिल योर गोल. फॉर एग्जांपल, जस्ट टेक इट एज एन एग्जांपल, इफ यू वांट टू बिकम अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, सो वंस यू डिसाइड देन दैट आई वांट टू बिकम अ चार्टर्ड अकाउंटेंट इन माय लाइफ, सो आफ्टर मेकिंग डिसीजन यू स्टार्ट टू कंप्लीट मिनिमम क्वालिफिकेशन, मिनिमम प्रोसेस टू कंप्लीट दिस चार्टर्ड अकाउंटेंट डिग्री. जस्ट टेक इट अनदर एग्जाम्पल, इफ यू वॉन्ट टू डिसाइड आई वॉन्ट टू बिकम अ स्पोर्ट्स मैन, सो वेन एवर यू डिसाइड यू वॉन्ट टू बिकम अ स्पोर्ट्स मैन, सो यूर एफर्ट्स स्टार्ट एग्जैक्टली विथ दैट डिरेक्शन विच यू वॉन्ट टू डिसाइड फॉर यूर लाइफ. If you decide that I want to become a pilot, then you have to start complete this criteria which is important for becoming pilot. So decision सबसे important आपकी opportunity है आपके life को grow करने की. अगर आपको आपका decision more powerful बनाना है तो उसके लिए और एक चीज मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट करूंगा कि आपका जो भी डिसीजन है, आपका जो भी गोल है, उस गोल को, उस डिसीजन को आपको राइट डाउन करना चाहिए. वंस यू राइट डाउन ऑन अ पेज दैट आई एम सो एंड सो डिसाइडेड टू बिकम सो एंड सो, व्हाट एवर जो सो एंड सो है वो आपको फिलअप करना है. तो इस तरह से अगर आप डिसीजन कर लेते हो और उसे राइट डाउन कर देते हो तो माय डियर यू कांट बिलीव आपके राइट डाउन करने के बाद उस डिसीजन की पावर काफी इंक्रीज हो जाती है, वो डिसीजन काफी पावरफुल हो जाता है. माय डियर डिसीजन मीन्स नॉट अ विशफुल थिंकिंग. विशफुल थिंकिंग मीन्स टुडे यू हैव डिसाइडेड so and so after 1 week you can change your wish, after 1 year you again change your wish. So decision means not wishful thinking, decision means not open eye dreams, decision means commitment. Commitment to whom? Yourself. So you are the creator of your life and you want to do so and so in your life. So ये committed decision होता है my dear, जब आप उसे decision लेते हो, जो आपका commitment आपके साथ वहां पर बन जाता है. So जैसे ही आप committed हो जाते हो तो आपके जो efforts है वो वहां पर और ज्यादा तरह से काम करना start कर देते हैं. So decision ये भी आपके life के लिए, आपकी life को grow करने के लिए, fulfill करने के लिए, बेटर लाइफ बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी यहां पर आपकी लाइफ आपको प्रोवाइड करती है. आफ्टर डिसीजन और एक यहां पर आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है आपकी लाइफ की तरफ से, जो है इमेजिनेशन. द वर्ल्ड इज द कैनवास फॉर योर इमेजिनेशन, यू आर द पेंटर, देयर आर नो रूल्स एट टू वर्क. माई डियर लाइफ ने ये जो इमेजिनेशन, ये जो आपको अपॉर्चुनिटी दी है, यहां पर आपका इमेजिनेशन है आपको आपकी लाइफ को किस तरह से फुलफिल करना है, आपके जो भी डिसाइडेड गोल्स है उनको किस तरह से आपको ग्लोरीफाई करना है, उन्हें आपको किस तरह से नर्चरिंग करना है, ये टोटल इमेजिनेशन पावर, ये राइट्स आपको आपकी लाइफ ने प्रेजेंट की है. तो आप जो भी आपके लाइफ के हिसाब से, आपके लाइफ में जो भी आप अपना गोल सेट कर रहे हो, उस गोल को कंप्लीट करने के लिए, आपकी लाइफ को ग्रो करने के लिए, फुलफिल करने के लिए इमेजिनेशन ये सबसे बेस्ट, सबसे इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी
जहां पर अवेलेबल है। आप इमेजिनेशन करोगे मींस क्या, आपकी जो भी करियर है, आपका जो भी फ्यूचर गोल है, उस गोल को आपको किस तरह से कंप्लीट करना है, उसके लिए आप मैक्स टू मैक्स जितना आपका इमेजिनेशन लेवल आप डेवलप कर सकते हो, उतना अच्छी तरह से आप अपने लाइफ के गोल्स को अच्छी तरह से कंप्लीट कर सकते हो, अचीव कर सकते हो। सो इमेजिनेशन फ्री है, यहाँ पर आपको कोई रूल्स नहीं है, आप ओपनली इमेजिन कर सकते हो, और जितना आप इमेजिन करोगे उतनी आपकी लाइफ का एरिया वहां पर इंक्रीज होता जाएगा। सो इमेजिनेशन ये और एक अपॉर्चुनिटी है जो लाइफ हमें फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पर प्रोवाइड कर। नेक्स्ट वन आफ्टर इमेजिनेशन, नेक्स्ट थिंग है बिलीव इन यूर सेल्फ। इफ यू बिलीव इन यूर सेल्फ थिंग्स आर पॉसिबल फॉर यू। माई डियर, आपने जैसे ही आपका लाइफ गोल वहां पर डिसाइड किया है, आपने आपके लाइफ का गोल जैसे ही वहां पर सेट किया है, तो सबसे पहली चीज जो भी आपका डिसीजन है, जो भी आपका इमेजिनेशन है, जो भी आप वहां पर अपनी लाइफ के साथ जो भी अचीव करना चाहते हो, उस चीज में सबसे पहले आपका खुद का बिलीफ होना काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हो कि आपको पीएम बनना है, कोई इशू नहीं है। आप चाहते हो आपको पायलट बनना है, साइंटिस्ट बनना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, स्पोर्ट्समैन बनना है, आपको अच्छा डांसर बनना है, आपको अच्छा लॉयर बनना है, व्हाट एवर यू वॉन्ट टू डू विथ यूर लाइफ यू कैन डू, बट यू हैव टू बिलीव इन यूर सेल्फ। आपको अगर यहाँ पर सेल्फ डाउट क्रिएट होता है, वन डे यू डिसाइड आई वॉन्ट टू बिकम अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, आफ्टर टू थ्री डेज यू हैव सेल्फ डाउट एंड यू स्टार्ट थिंकिंग दैट दिस सिलेबस इज वेरी टफ, दिस एग्जाम इज वेरी टफ, सो हाउ कैन आई अचीव, हाउ कैन आई कंप्लीट। तो ये जो सेल्फ डाउट है, ये माय डियर आपका डिस्ट्रैक्शन बन जाएगा। सो व्हाट एवर यू डिसाइड यू हैव टू बिलीव इन योर सेल्फ दैट यू आर एबल, यू आर कैपेबल टू कंप्लीट दिस गोल इन योर लाइफ। सो बिलीव इन योर सेल्फ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी विच इज गिवन बाय अवर लाइफ फॉर कंप्लीट अवर लाइफ more and more better and beautiful. So always believe in yourself about your goals. So next one hum discuss karenge happiness. Happiness is an inside job, it not comes from outside. Don't assign anyone else that much power over your life. My dear, happiness means not, I'm not talking about laughter. Okay, I'm talking about happiness means satisfaction of whatever you do with your life. So, ये एक happiness जो inside job है, जो आपके अंदर से जो आपका satisfaction level होगा, उस satisfaction level के through आपका हैप्पीनेस वहां पर जनरेट होगा। एज अ स्टूडेंट, इफ यू गाइज स्टार्ट स्टडी विथ योर सब्जेक्ट्स, जस्ट चेक आउट आर यू हैप्पी विथ योर सेल्फ एट द टाइम ऑफ स्टडी। इफ यस, देन यू विल गेट मोर एंड मोर आउटपुट थ्रू दिस जॉब। सो व्हाट एवर you want to do with your life, whatever goal you decide for your future, happiness is a master key to achieve these goals in your life, to accomplish your life more and more beautiful and great. So
तो हैप्पीनेस काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. आप जो भी वहां पर आपके लाइफ में जो भी आप टारगेट या जो भी आपका गोल है, उस गोल को कंप्लीट करने के लिए हैप्पीनेस वहां पर होना काफी इंपॉर्टेंट है. दैट्स वाई आपका जो हॉबी है, आपकी आपका जो पैशन है, अगर उस एरिया में अगर आप अपना करियर बिल्ड करना स्टार्ट करोगे तो आपको वहां पर अगर स्ट्रगल भी आता है, अगर आपको वहां पर कोई डिफिकल्टीज भी आती है, तो भी आप उसे ओवरकम कर सकते हो थ्रू योर हैप्पीनेस. सो हैप्पीनेस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट की फॉर मेकिंग अवर लाइफ सक्सेसफुल, फॉर मेकिंग अवर लाइफ ग्रेट. आफ्टर हैप्पीनेस नेक्स्ट पॉइंट साइलेंस. Our life gives one of the greatest gift, one of the greatest opportunity through silence. So my dear, BC 6th century, Lord Buddha gives this silence to the world. Through silence, Lord Buddha attained enlightenment in his life, which was his goal from life. So my dear, silence means keep quiet. No, silence means mental level. जो भी हमारे thoughts process वहां पर चल रहे हैं, उन thought process को stop करना, उसके थ्रू आप साइलेंस वहां पर गेन करोगे और साइलेंस के थ्रू आप अपनी लाइफ के जो भी गोल्स है वो इजीली वहां पर कंप्लीट कर सकते हो. सो साइलेंस ये काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी लाइफ को ग्रो करने के लिए, आपकी लाइफ के जो गोल्स है उन गोल्स को कंप्लीट करने के लिए. बिकॉज साइलेंस के थ्रू आपका फोकस, आपका जो भी फ्यूचर गोल है उस पर आप अच्छे से फोकस कर पाओगे, कोई भी वहां पर डिस्ट्रैक्शंस आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे और विदाउट एनी डिस्टर्बेंस आप अपना पूरा फोकस आपके गोल्स पर फोकस कर सकोगे. सो साइलेंस ऑल्सो इम्पोर्टेंट अपॉर्चुनिटी ऑफ अवर लाइफ टू गेट सक्सेस, टू गेट कंप्लीशमेंट ऑफ अवर गोल्स in our life. So after silence, next opportunity, self-discipline. As a student, you have few disciplines when you entering in your institute. So and so time you have to attend, you have to reach to college for attending lectures. Same thing, my dear. Self-discipline is a key ingredient to success. जो भी लाइफ में आपने गोल डिसाइड किया है, जो भी लाइफ में आपका जो भी फ्यूचर, जो भी आपका टारगेट है, उस टारगेट को कंप्लीट करने के लिए, उस लाइफ को फुलफिल करने के लिए आपको सेल्फ डिसिप्लिन, ये भी एक इम्पोर्टेंट गिफ्ट माना जाता है, ये भी एक इम्पोर्टेंट अपॉर्चुनिटी मानी जाती है. सेल्फ डिसिप्लिन के थ्रू आप अपने आप को एक पैटर्न में कन्वर्ट कर दोगे, जिसके थ्रू आप जो भी एफर्ट्स, जो भी आपका एफर्ट्स है, उन एफर्ट्स को आप अच्छी तरह से वहां पर फोकस कर पाओगे, सेंट्रलाइज कर पाओगे. सो माय डियर स्टूडेंट, फॉर बिकमिंग सक्सेसफुल इन अवर लाइफ, सेल्फ डिसिप्लिन इज वन ऑफ द मोस्ट important opportunity which is given by our life for making our life prosperous and happy. So self-discipline is one of the most important opportunity. So we have to follow disciplines. Whatever you want to achieve, target in your life. So self-discipline also one of the important opportunity. Then next one, excellence.
excellence is a continuous process, not an accident. So excellence is one of the most important opportunity in our life to complete our future goals, to complete our target, to complete our future plans in our life. So excellence means what? So every day you have to grow in your areas. Every day you have to give efforts to becoming more and more knowledgeable, more and more talented. So jo bhi requirement hai aapke decided goals ko complete karne ke liye, aapko daily us par maximum efforts dene honge. Jo bhi kaam aaj aapne complete kiya hai, usi kaam ko, usi task ko आप नेक्स्ट टाइम और अच्छे लेवल पर ले जा सकते हो. उसके लिए आपको अनलिमिटेड वहां पर एफर्ट्स देने होंगे जो आपको आपकी एक्सलेंसी को और ज्यादा इम्प्रूव करता जाएगा. तो जैसे ही आप मैक्सिमम एक्सलेंसी के लिए फोकस करोगे तो आपकी जो क्रिएटिविटी है, आपके जो आपके पास जो भी आपका नॉलेज है या आपकी जो भी अपॉर्चुनिटीज है, उन अपॉर्चुनिटीज और ज्यादा एक्सटेंड वहां पर होना स्टार्ट हो जाएगी. सो एक्सलेंसी विच इज मोस्ट इम्पोर्टेंट इन अवर लाइफ. सो एक्सलेंसी वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट अपॉर्चुनिटी ऑफ अवर लाइफ टू कंप्लीट अवर लाइफ सक्सेसफुल एंड बेटर. After excellency, consistency. Consistency also one of the great opportunity which is given by our life to make beautiful and successful life. Consistency साइंटिफिकली अगर हम बात करेंगे थोड़ा सा, कोई भी अगर बैड हैबिट आपको अगर डेवलप करनी है, विद इन 3 days वो बैड हैबिट आपकी हैबिचुअल बन जाती है. लेकिन माय डियर, कोई भी अगर आपको गुड थिंग्स एज अ हैबिट आपको ट्रांसफॉर्म करनी है, तो उसके लिए माय डियर स्टूडेंट्स, कंसिस्टेंसी इंपॉर्टेंट है. फॉर गुड हैबिट 21 days विदाउट एनी इंटरप्शन हमें वहां पर फोकस करना पड़ता है. सो 21 days के बाद अगर हम 21 days कॉन्स्टेंटली किसी भी चीज को अगर कर रहे हैं विदाउट एनी इंटरप्शन, तो वही चीज आफ्टर 21 days हमारी हैबिट बन जाती है. सो लाइफ में जो भी सक्सेस आपको अचीव करना है, उसके लिए आपको कंसिस्टेंसी वहां पर डेवलप करनी होगी. थ्रू कंसिस्टेंसी आप अपनी जो भी लाइफ अचीवमेंट है या जो भी आपके गोल्स है, उन्हें आप ट्रांसफॉर्म कर सकते हो. एक अगर आप एवरेज भी स्टूडेंट हो या अगर आप कोई स्पेशल, आपके पास टैलेंट भी नहीं है, लेकिन अगर आपके पास कंसिस्टेंसी है, अगर आप उस चीज को कॉन्स्टेंटली रेगुलर बेसिस पर अगर आप उसे रिपीट कर रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, सो आफ्टर प्रैक्टिसिंग, आफ्टर कंसिस्टेंसी, आपका जो भी स्किल है वो वहां पर डेवलप हो जाएगा. आप ऑटोमेटिकली एक्सलेंस अपनी लाइफ में अचीव करना स्टार्ट करोगे. सो व्हाट एवर यू डिसाइड फॉर योर लाइफ, व्हाट एवर गोल यू हैव डिसाइडेड फॉर योर फ्यूचर, आपको वहां पर कंसिस्टेंसी डेवलप करना काफी इंपॉर्टेंट है. और ये भी आपको लाइफ के थ्रू आपके लिए दी गई एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी मानी जाती है. आफ्टर कंसिस्टेंसी, लास्ट टॉपिक फॉर टुडेज सेशन, इट्स नेवर टू लेट फॉर अ न्यू बिगिनिंग इन अवर लाइफ. माय डियर, ये जो भी टॉपिक
मैंने आज आपके साथ शेयर किया है. फॉर टाइम बीइंग ये टॉपिक काफी वास्ट है माय डियर. ईच एंड एवरी पॉइंट पर हम लोग 1 to 2 hours का सेशन कंडक्ट कर सकते हैं. इतना वास्ट टॉपिक है क्योंकि मुझे ये स्पिरिचुअली टॉपिक लेकर नहीं जाना है. मुझे तो सिर्फ एक कॉलेज स्टूडेंट को एक छोटा सा गाइडलाइन उनकी फ्यूचर लाइफ के लिए सेट करने के लिए एक यूजफुल टूल एज अ टूल मैंने यहाँ पर प्रेजेंट करने की कोशिश की है. सो यहाँ पर लास्ट जो भी आप अपनी लाइफ के आपके लाइफ के गोल है वो कभी भी आप डिसाइड कर सकते हो. ओके सो ये जो आपका एज है एज अ स्टूडेंट आप अभी कॉलेज में आपका एजुकेशन चल रहा है माय डियर. सो अभी यही राइट टाइम है, यही टाइम है आप अपनी फ्यूचर के बारे में सोचो. आप अपने फ्यूचर के बारे में क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है उनके बारे में सर्च करो. आपके जो प्रोफेसर्स है उनके साथ डिस्कशन करो. जो भी प्रोफेशनल्स है उनके साथ यूट्यूब के थ्रू आपको बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हो जाएंगे माय डियर स्टूडेंट्स. वहां पर आप सर्च करो. जो भी एक्सपर्टीज होगी उनके साथ आप थोड़ा सा डिस्कशन कर लो. आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट, आपकी हॉबीज, आपका पैशन और आपके अवेलेबल जो भी अपॉर्चुनिटीज है. सो आपके लाइफ में आप अपना लाइफ गोल कभी भी डिसाइड कर सकते हो. सो यहाँ पर एज अ स्टूडेंट आपका टाइम अभी करेक्ट है. इसी टाइम पर आप थोड़ा सा डिस्कस कर लेना. इसी टाइम पर थोड़ा सा आप दूसरे जो आपके एक्सपर्टीज है उनके साथ डिस्कस करके आप अपने लाइफ का गोल वहां पर सेट कर सकते. So my dear, very short time, I tried my best to give idea about these points, which is so much important in our life as a human being. Choice hamari hai, my dear. Aapko apni life ke saath kya karna hai? So ye sabhi jo points maine abhi aapke saath discuss kiya, wo aapko kafi helpful honge. For making your life prosperous, for achieving your goals in your future. So, last, I am very thankful to all staff member of Golwala College, all student of Golwala College for giving me such an opportunity to present my views in front of you. I hope you guys enjoy and it will be helpful for your future. Thank you very much. Vani madam. Dear student, open your video. Open your video for 2 minutes. Everyone, please open your video. I appeal to everyone, please open your video. For 2 minutes only. We are taking screenshot of attendance. Appeal to everyone. Open your video. So now we are proceeding last part of the program. I request to Mr. Sachin Jadhav sir give vote of thanks. Sachin Jadhav sir. Thank you sir. Gade sir.
I would like to express out of thanks here. Firstly, I would like to express my sincere thanks to our guest speaker, Mr. Vijay Dengle sir, for presenting such an excellent session on how to grab opportunities in life. Nextly, I thanks our respected principal sir for motivating us in organizing such a session for our students. I would like to thanks IQAC of the college and placement cell and all the teaching and non-teaching staff of the college. Last but not least, a sincere thanks to all dear students for actively participating in today's sessions. Thank you very much once again to all. Thank you very much, sir. Students, there's the feedback form given in the chat box. All of you are copy pasting the link and filling it right away. Sachin sir, sabki photos le li hai video on karke. Yes ma'am. Le liya hai na? Yes. Okay, thank you so much, Vijay sir. And thank you so much, students, for joining us. Please make sure all of you are filling in the feedback form. I'm again copy pasting the link. Okay, so shall I end the lecture? Sachin sir, should I end it? Okay.